Hello student, welcome to my YouTube channel. I am Tarun Sharma. In this video I will explain the test of chapter 10 formula functions and charts in class 9th. Okay, I hope sab acche honge, aapki taiyari acchi chali hogi. Aur isse pehle maine do video apne playlist class 10th mein store kar diye hain. Okay, ye third video hai is chapter ki. Okay, let's start. In this video we will discuss a first about chart. Chart are pictorial or graphically representation of number information on the worksheet. Okay, and they are super tool for analyzing numeric data. That means क्या होता है, जो भी हमारा data होता है, suppose that this is a table, I want to show this in a graphically representations steps, जो कि हमारी graphically representation का मतलब सिंपल स्टेप से जो कि हमारे जो बॉक्सेस बना देते हैं, इस टाइप में स्टूडेंट डाटा हो गया, इस टाइप से हम डिटेल बना देते हैं. जैसे सपोज करो यहाँ पर क्लास है और यहाँ पर स्टूडेंट है, तो क्लास नाइन्थ में सपोज करो इतनी स्ट्रेंथ है, उस हिसाब से लेवलिंग डायग्राम है, और क्लास इलेवेंथ में, तो उस टाइप से इस टाइप से हम यहाँ पर इनकी लेवलिंग कर देते हैं, ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन कर देते हैं. ओके, तो सिंपली चार्ट क्या है? Chart is a graphical representation of the data present in worksheet, and chart help you in presenting the data in a meaningful manner which is easier to understand. MS Excel has a variety of chart. Different types ke charts hote hain, like pie chart, bar chart, scatter chart, line chart, area chart, and different types of charts. Okay, clear? And this also give an excellent way to visualize the data very easily. Chart are visually appealing and make it easy for user to see comparisons, patterns and trend in data. For example, a sales manager can just see a chart and immediately know the performance of his salesman under his directions for the four quarters without going deep into the sales analyzing figures. Excel provide an excellent chart wizard, can help you create great chart in a matter of minutes. Excel आपको क्या कहता है, हम wizard के through भी chart को clear कर सकते हैं. Okay, create हो सकता है easily. तो ये variety of charts like line, bar, stacked bar, pie, area, there are different types of chart. Let us discuss the types of chart. First is column chart. A column chart show the data change over a period of times or states comparisons among items. Column chart have the following chart subtype. Okay, जैसे column 2D, 3D, stack. Simply हम आपको बता सकते हैं कि chart क्या होता है. जो भी हम data है उसे difference पिक्चरली रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, और जितने भी डिफरेंस चार्ट के आपके चार्ट हैं, कॉलम चार्ट, लाइन चार्ट, पाई चार्ट एंड बार चार्ट, दीज चार्ट्स आर बी यूजिंग टू शो द ग्रेट डिस्ट्रीब्यूशंस इज द पाई चार्ट. एंड पाई चार्ट इज अ चार्ट दैट डिस्प्ले हाउ द इंडिविजुअल वैल्यूज कंट्रीब्यूट टू द टोटल वैल्यू. इट डिस्प्ले इन द फॉर्म ऑफ ए सर्किल विच इज subdivided into slices representing the individual data's values. Simply क्या है, जो हमारा कॉलम चार्ट है वो कॉलम्स में हमारा इस तरफ से डाटा रिप्रेजेंट करेगा, आप देख सकते हो दिस. एंड लाइन चार्ट में लाइन के थ्रू होगा. ए लाइन चार्ट शो द ट्रेंड इन द डाटा इन इक्वल इंटरवल्स में होगा. लाइन चार्ट हैव द फॉलोइंग चार्ट सब टाइप्स, लाइन एंड लाइन्स विद मार्कर्स, स्टैक्ड लाइन एंड स्टैक्ड लाइन्स विद मार्कर्स. ओके, and the bar chart is comparison among individual items. Bar chart have the following chart subtypes like clustered bar in 2D and 3D, stacked bar, you see in this different pages. Okay, done, this is the bar chart. And next is area chart. An area chart emphasizes the magnitude of change over time. Area chart have following chart subtype
एक्स वाई चार्ट्स, ओके ये पाई चार्ट्स है आपका, ये बार चार्ट है, अदर चार्ट्स हैं, ये एक्स वाई चार्ट्स है एंड एरिया चार्ट्स है। तो सिंपली क्या है, डिफरेंट टाइप्स के जो चार्ट्स हैं वो अपने अपने तरीके से डाटा को रिप्रेजेंट करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट वे में रिप्रेजेंट करेंगे। जैसे पाई की बात करें, पाई सर्कल में रिप्रेजेंट कर रहा है डाटा को इस टाइप से, फ्रैक्शन में रिप्रेजेंट कर रहा है, कॉलम्स इस टाइप से रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ओके। एंड देयर आर डिफरेंस अदर चार्ट इज स्टॉक चार्ट, सरफेस चार्ट, डॉट हेड चार्ट एंड बबल चार्ट्स, दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ चार्ट्स, ओके। लेट अस डिस्कस द सम कंपोनेंट्स ऑफ चार्ट। Before you start creating a chart, it is important to know the various component that constitute a chart. अगर आप चार्ट के बारे में थोड़ा पढ़ना चाहते हैं तो उसके बारे में पहले आपको कंपोनेंट्स पता होने चाहिए, चार्ट के क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं, ओके। तो चार्ट इज डिवाइडेड इंटू चार्ट एरिया एंड प्लॉट एरिया। चार्ट को हम टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं, एक तो चार्ट का एरिया होता है, एक हमारा प्लॉट एरिया होता है, ओके। तो चार्ट एरिया आपका क्या है, जिसमें हम चार्ट को ड्रॉ किया जा रहा है, यू सी दिस, दिस इज द चार्ट एरिया, ओके। एंड द टाइटल ऑफ द चार्ट, एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस एंड लिगेंड्स विल बी सीन ऑन द चार्ट एरिया व्हाइल द एक्चुअल चार्ट विल बी सीन ऑन, ओके। द फर्स्ट इज चार्ट टाइटल एंड चार्ट एरिया। चार्ट टाइटल और चार्ट्स एरिया, चार्ट्स एरिया क्या होता है, द कंप्लीट रीजंस सराउंडिंग द चार्ट्स इज कॉल्ड चार्ट एरिया, ओके। जो उसके चारों तरफ है वो चार्ट एरिया है पूरा, जो कंप्लीट रीजंस सराउंडिंग द चार्ट्स, ओके। एंड चार्ट टाइटल क्या होता है, इट इज द टाइटल ऑफ द चार्ट विच टेल अबाउट द डाटा डिपिक्टेड बाय द चार्ट्स। ये बताता है चार्ट टाइटल जो आपका ये शो हो रहा है, दिस इज द चार्ट टाइटल, कि जो चार्ट का क्या टाइटल्स है, किसके बारे में हम बता रहे हैं, किसके बारे में चार्ट ड्रॉ किया जा रहा है उसके बारे में बताएगा। अनैसिस प्लॉट एरिया, दिस रीजन वेयर द एक्चुअल चार्ट इज प्लॉटेड इज कॉल्ड प्लॉट एरिया। अनैसिस एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस, फर्स्ट इज डिस्कस अबाउट एक्स एक्सिस। The horizontal axis on the chart is called the x-axis. It is also called the category axis. जो horizontally है, this types आपके सामने show है, x-axis है. And x-axis it show the value plotted on the x-axis of the chart. जो x-axis पे value उसे show करेगा. And same as the y-axis is show the value of plotted on the y-axis of the chart. जो y-axis पे value है, this आप देख रहे हो. Okay, ये इसे show करेगा. This is the y-axis and this is the x-axis. Data series. The set of values that help in plotting the graph is called data series. Okay, जो data values की बात हो रही है, जो value हमारी जो help करती है, जैसे कि ये आप देख रहे हो data labels हैं, data values हैं, इसमें कुछ value दे रखी हैं, denoted हो रही हैं, ये था data series. Chart title मैंने आपको बता ही दिया. And axis title. A simple chart usually have two axes, x axis and y axis, but you can also have a third one called z axis. Okay. Ligands. What is the ligand? Ligand is a box of unique color of pattern that is assigned to data series or categories in chart. It identify each of the plotted data series. ये आपके ligands होते हैं, this type से जो show हो रहा है, मैं color change कर देता हूँ, ठीक है, this is a ligand, okay? जो data series को show कर रहे हैं, किस color में है, categorized wise in chart में. Data labels, it is a label that provide additional information about the data marker or data points that is plotted on the chart. Okay, them data labels. Yeah, simply we can say that data label is represent the value used from the worksheets to plot the bar chart. And grid lines,
हॉरिजेंटल एंड वर्टिकल लाइंस इन द प्लॉट एरिया आर कॉल्ड ग्रिड लाइंस। जो हॉरिजेंटल और वर्टिकल लाइंस होती हैं इन्हें हम ग्रिड लाइन कहते हैं। दीज लाइंस मेक इट ईजी टू व्यू एंड इवेलुएट द डाटा ऑन द चार्ट। द लाइंस एट द मेजर इंटरवल ऑन द एक्सिस आर कॉल्ड मेजर ग्रिड लाइंस एंड दोज एट माइनर इंटरवल आर कॉल्ड माइनर ग्रिड लाइन। तो सिंपली हम क्या कह सकते हैं, वी कैन से दैट आर द ग्रिड लाइन, दीज आर द लाइन्स टू शो द ग्रिड यूज वाइल प्लॉटिंग द डाटा। ओके, हाउ कैन इंसर्ट ए चार्ट, इंसर्टिंग ए चार्ट। These are the two way to create a chart in Microsoft Excel. First method is that select Excel can figure out an appropriate chart for you on its own. Select the cell and press the F11 key. जहाँ पर आपको chart enter करना है वहाँ पर cell को आप select करेंगे और F11 key को press करेंगे। Exit automatically create a chart for you. Chart automatically create हो जाएगा and new chart tab appear along with the sheet tab. जहाँ पर ये चार्ट ओपन हो जाएगा और न्यू चार्ट का एक ऑप्शन आ जाएगा। ओके, सपोज आपकी कोई टेबल है उसके अकॉर्डिंग ये चार्ट यहाँ ड्रॉ हो जाएगा। अब मेथड सेकंड, टू क्रिएट अ चार्ट ऑफ योर चॉइस फॉलोइंग द गिविंग स्टेप। स्टेप फर्स्ट इज सेलेक्ट द सेल दैट कंटेन द डाटा यू वांट टू यूज फॉर योर चार्ट। इफ योर डाटा इज नॉट इन कंसेक्यूटिव कॉलम्स सेलेक्ट कॉलम्स यू वांट कीपिंग कंट्रोल की प्रेस। उसको हम डाटा को सेलेक्ट करेंगे, कॉलम्स को सेलेक्ट करेंगे जितने भी हमारे कॉलम्स हैं और कंट्रोल की को प्रेस रखेंगे। एंड सेकंड स्टेप इज दैट ऑन द इंसर्ट टैब सेलेक्ट चार्ट टाइप एंड द सब टाइप फॉर द चार्ट्स ग्रुप। दिस क्रिएट द डिजायर चार्ट फॉर यू ऑन द करंट वर्कशीट। आप देखेंगे कि जो जो चार्ट है, सपोज करो इसको मैंने सेलेक्ट किया है, तो इसके रिलेटिव करंट शीट में हमारा चार्ट क्रिएट हो जाएगा। ओके, और हम चार्ट को जैसे भी जो चार्ट इंसर्ट करना है, सेलेक्ट करने के बाद जैसे पाई चार्ट है, लाइन चार्ट है, एरिया चार्ट है, स्कैटर चार्ट है, अदर चार्ट जो भी सेलेक्ट करेंगे यहाँ से वो यहाँ पर शो हो जाएगा। एंड मूविंग एंड रिसाइजिंग चार्ट, आप चार्ट की जो वैल्यू है उसे मूव कर सकते हैं। टू मूव ए चार्ट, टू रिसाइज ए चार्ट, चार्ट को रिसाइज भी कर सकते हैं। ओके, एंड फॉर्मेटिंग चार्ट, नेक्स्ट इज फॉर्मेटिंग चार्ट। ए वेरी इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट you will notice is that in normally cases you will not see an option for chart on the ribbon, but as you soon as you click on the chart you will get chart tools tab design layout format। that means क्या है, जैसे कि आप चार्ट में इसके फॉर्मेटिंग को आपको देखना है तो रिबन में ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता है। जैसे आप चार्ट क्रिएट करते हो और चार्ट में जैसे आपने सेलेक्ट किया क्रिएट किया तो ये ऑटोमेटिकली एक जो ऑप्शन है ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप डिज़ाइन लेआउट फॉर्मेट ये चेंजेस कर सकते हो। यू कैन यूज दिस टू चेंज द चार्ट टाइप, मॉडिफाई सोर्स कोड एंड डाटा एंड मोर डाटा, चेंज लोकेशंस एंड मोर इंटरेस्टिंग इज नॉट। ओके, तो सिंपली हम उसे चेंजेस कर सकते हैं। ओके, डन। चेंजिंग चार्ट टाइप, क्लिक ऑन द चार्ट यू विल नोटिस चार्ट टूल टैब। And step second, on the design tab, click the change type, chart type from the type group to change chart type and subtype. Okay, chart की style भी हम change कर सकते हैं, change chart style, this type से जो भी style इससे हमें change करनी है आप screen पर देख ही रहे हो। Okay, this जैसे आपको जो भी select करनी है यहाँ पर आप style select कर सकते हो। चेंजिंग चार्ट ऑप्शन है, यहाँ से चार्ट के काफ़ी ऑप्शंस आते हैं, आप इसे चेंजेस कर सकते हो लेआउट टैब में जाके लेबल एंड एरिया के थ्रू। ओके, इफ़ यू हैव सिस्टम एट होम दैट डू वर्क एज ए प्रैक्टिकली, अगर घर पर सिस्टम है तो उसे प्रैक्टिकली करके देखिए। कोई भी टेबल ड्रो कीजिए और उसे ईजी से वर्क कीजिए। और जो चार्ट में जो कलर्स हैं हम वो भी चेंजेस कर सकते हैं, चेंजिंग कलर ऑन द चार्ट्स। ओके, जो भी कलर चेंजेस करना है वो हम इजी से चेंज कर सकते हैं चार्ट्स के कलर को। ये इसके स्टेप्स हैं जिसे हम फॉलो कर सकते हैं। एंड प्रिंटिंग वर्कशीट और चार्ट, ये गुड। इस हाउ कैन प्रिंट ए चार्ट एंड वर्कशीट, तो
Printing in Excel in the same as in Microsoft Word, you can print a range of page or all page in worksheet or just selected areas. Printing can be done in reverse order, draft, multiple copies can be made on a single click, you can even print multiple copies. Simply क्या है, जैसे हम एम एस वर्ड में प्रिंटिंग का ऑप्शन हमने यूज़ किया था, सेम आप एक्सेल में भी यूज़ कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो पेज को, पेज को इवन करके भी निकाल सकते हैं, आउट करके निकाल सकते हैं, फर्स्ट पेज भी निकाल सकते हैं, जैसे आपको ज़रूरत है आप उस हिसाब से प्रिंटिंग को यूज़ कर सकते हो. सेम ऑप्शन है, सिंपल आपको क्या करना है, कंट्रोल प्लस द कंट्रोल की विद कंट्रोल प्लस पी की टुगेदर, दोनों को एक साथ प्रेस करना है, वहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा, प्रिंट को आपको सेलेक्ट करना है, इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा, यू सी इन दस पेजेस. ओके, जितनी आपको कॉपीज चाहिए, नंबर ऑफ कॉपियाँ आपको राइट करनी है, पेज आपको सेलेक्ट करने हैं, जितने भी पेजेस आप निकालना चाह रहे हो, प्रिंटर नेम सेलेक्ट करना है, रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं, किस टाइप का पेज है वो सेलेक्ट करना है, ये प्रिंट प्रीव्यू है आपका, इसे देख के आप क्लिक कर सकते हो. ओके, दीज आर द प्रिंट ऑप्शंस. एडिंग हेडर एंड फुटर्स, आप इजीली जैसे एमएस वर्ड में आप हेडर फुटर का यूज़ किया है, आप यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हो हेडर एंड फुटर्स. हेडर इज में हेडर एंड फुटर्स आर द एरिया ऑन द टॉप एंड बॉटम मार्जिन ऑफ ईच पेज इन ए वर्कशीट. सिंपल है, हेडर का यूज़ करेंगे तो टॉप में आएगा, और फुटर का यूज़ करेंगे तो बॉटम में, आपके टेक्स्ट को हर पेज पे शो करेगा. ओके, इसका यूज सिंपल है, सेलेक्ट द फर्स्ट स्टेप ऑन द पेज लेआउट टैब, क्लिक द बटन द राइट कॉर्नर ऑफ द पेज सेटअप ग्रुप, द पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स अपीयर, एंड स्टेप सेकंड सेलेक्ट द हेडर फुटर टैब डिस्प्लेइंग वेरियस हेडर और फुटर ऑप्शन, सेलेक्ट द एप्रोप्रिएट ऑप्शन फ्रॉम द हेडर ड्रॉप डाउन बॉक्स एंड फुटर ड्रॉप डाउन बॉक्स. ओके, इन दोनों स्टेप्स को हम अप्लाई करेंगे तो हेडर फुटर ऑप्शन को अप्लाई कर सकते हो, जो कि हर पेजेस पे हमारे जो टेक्स्ट हम लिख रहे हैं, जो मैसेज हम लिख रहे हैं, उसे डिस्प्ले करेगा. सो ओके, क्लियर है. एंड सम आज द माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल कीवर्ड शॉर्टकट्स की एंड लर्न इट. फर्स्ट इज इक्वल स्टार्ट द फॉर्मूला, एफ टू एड इन डाटा कंटेंट, एंटर की, कंप्लीट ए सेल एंटर फ्रॉम द सेल और फार्मूला बार, जैसे आपका कंप्लीट हो जाए आप एंटर कर सकते हो, कंट्रोल शिफ्ट प्लस एंटर, एंटर ए फार्मूला एज एन एरे फार्मूला में, ई एस की स्क्रिप्ट, कैंसिल एन एंट्री इन द सेल और फार्मूला बार, शिफ्ट प्लस एफ थ्री इन ए फार्मूला डिस्प्ले द इंसर्ट फंक्शन डायलॉग बॉक्स, अल्ट प्लस इक्वल इंसर्ट एन ऑटो सम फार्मूला विद ए सम फंक्शन, एंड कंट्रोल प्लस अल्टरनेट बिटवीन डिस्प्लेइंग सेल वैल्यू एंड डिस्प्लेइंग फार्मूला, एंड F11 क्रिएट चार्ट्स. ओके, ये सम आर द शॉर्टकट कीज फॉर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, एंड दीज आर द सम पॉइंट्स एंड लर्न इट. व्हाट इज द फार्मूला, व्हाट इज सेल रेफरेंसिंग, व्हाट इज रिलेटिव रेफरेंस, एब्सोल्यूट रेफरेंस, मिक्स रेफरेंस चार्ट. ओके ओके, दीज आर द स्मॉल पॉइंट्स. If you have system at home, then do your work as a practically. Okay, today's homework is read chapter 10 carefully. और chapter 10 आपका finish हो गया है, तो I will explain and send the exercise of chapter 10. After that, start a chapter 11. So, thanks to all.